आज हमारे पास है एक सिस्टम जिसके अंदर स्टोरेज की बहुत ज़्यादा कमी थी, तो हमको इसके अंदर लगाना है 480 GB की 160 SSD। इसको इंस्टॉलेशन करने वाले हैं और हमने ओपन कर लिया। फटाफट से इसको पीछे इंस्टॉलेशन कर देते हैं। कैबिनेट के पीछे अपन को जगह मिल गई थी तो वहाँ पे हमने इंस्टॉलेशन कर दिया, इसका कनेक्शन भी कर दिया है फाइनली। अब पीछे कनेक्शन करने के बाद इसको ऑन करते हैं सिस्टम को, डिस्प्ले आ चुका है। अब फटाफट से इसके 2 पार्टीशन कर देते हैं। तो अभी पार्टीशन क्रिएट कर दिए हैं हमने और देख सकते हो डी और इनाम से 2 पार्टीशन हो चुके हैं। और इसका कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं। इसमें पेंटियम गोल्ड G6400 प्रोसेसर, 8 GB रैम। वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं